कैसे हैं सब लोग। आज की इस वीडियो में मैं खेलने वाला हूँ एक हॉरर स्पाइडर ट्रेन, जो कि एक मल्टीप्लेयर गेम है। इसका नाम मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, जब इस वीडियो की जब एंड होगा तभी मैं आपको बताऊंगा। मुझे एड्स बिल्कुल पसंद, लेकिन सिंगल प्ले ये काफ़ी मज़ेदार गेम है भाई। टैग टू कट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है ये। हाँ, क्रॉस आ गया। ओके, देख सकते हैं ये यहाँ पे आता है यार। एक तो हसन का भी तीन चार्ज खत्म है, वरना ये मल्टीप्लेयर गेम है गाइस, मैं बता रहा हूँ। चढ़ गए यार। अब एक मिनट, अजीब है यार ये। मैं दूसरे साइड से अब समझ में आ रहा है। तो भाई अब तो चल रहा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अंदर चेक करो, स्क्रैप होंगे, लेकिन मुझे अलर्ट करना यार। इसके अंदर स्क्रैप नहीं है, लेकिन भागो। दोबारा अगर जोर से आए ना वास्तव फ्यूल मिले। भाग ले। हाँ, और सही स्क्रैप मिल गया। भागो जल्दी। आजा बेटा, तू आजा, तेरा ही वेट है।